क्या आप जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान बेबी की हार्ट बीट कैसे सुनाई देती है? मेरे पास है एक ऐसा डिवाइस जिसे माँ के पेट के अंदर ही बेबी की हार्ट रेट को देखा जा सकता है और सुना जा सकता है। डॉक्टर या नर्सेस इसके प्रोब को मदर के बेली के ऊपर लगाते हैं, जिसे सामने वाली स्क्रीन पर हार्ट रेट दिखाई देता है और इसके स्पीकर से हार्ट बीट सुनाई देता है, कुछ इस तरह से। एक हेल्दी बेबी का नॉर्मल फीटल हार्ट रेट 120 से 160 बीट पर मिनट तक होता है, जो कि मदर के हार्ट रेट से ऑलमोस्ट डबल होता है। अगर बेबी का हार्ट रेट इससे कम या इससे ज़्यादा हो रहा है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत होती है। ऐसी और वीडियो के लिए हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।